हर हर महादेव सबको। वो आज है संडे, बाइक निकाला था थोड़ा। आवाज़ सुना? आवाज़ इसका नहीं आएगा ना, इसका इतना नहीं है, इसका नहीं आएगा। बेस ज़्यादा है इसका। लगा रहा है, लगा रहा है। अब भी रहेगा आशीष के इधर कोई मुश्किल है, देखना फिर वहीं से घुमा लेना राइट से जाके आ जा। बीबी किलर के बिना भी रिकॉर्ड किया, वो ज़्यादा अच्छा आ रहा है। स्टार्टिंग में सुनाऊंगा, पहले स्टार्टिंग में डाला है ना वही। तो अभी देखते क्या क्या होता है। सब आ रहे हैं दोस्त लोग, एक दो मिलते हैं। चलो। ये ब्लॉग नहीं देखता है। अरे झाटू ब्लॉग देखता हूँ। ब्लॉग देखता है पर मैं ब्लॉग डालता हूँ। इंस्टाग्राम पे है ना सुधांशु को? इंस्टाग्राम पे है ना, नाम के बराबर। वही मैं समझ। नाम के बराबर कि ना के बराबर? ना के बराबर। क्यों पर ऐसा मतलब ऐसा मतलब शैडोज में ऐसा बैटमैन लग जैसा? रहा है तू हीरो है, पता है क्या? हीरो तो है तेरा भाई। हीरो है? और मां कसम। नहीं हक बेंच ऊपर वाला। कौन? ये हीरो KGF भाई, ये बीच वाला कौन है लगा? वो तो क्या करने का भाई? अबे बंद कर दिया बनता। अरे अबे रहने दे बे, मैंने सुबह से ब्लॉग ही नहीं लिया। तू जबरदस्ती ब्लॉग। अभी तू तेरे को बुलाया इसलिए ना, कभी गटर में डाल के फेमस हो जाए। तो याद आ गया उसके बाद होगा वैसे ही क्या कर रहा नकली है ये। इससे बड़ा है। बोला अच्छा बोलेगा अभी। बाद में पढ़ा। पब्लिक देख रही है ना, तो अनकंफर्टेबल लग रहा है। पीरियड 7 दिन का साइकिल कहता सिनाल का अकेला अकेले खा लिया। ये भाड़ा हुआ है 150 का खाएगा वहाँ तक। अब मेरा मन मर रहा अभी पैसा भर। है ना करे कुछ ऐसा बोल दावड़े 2 पीस खाए जाओ। कभी एक बार बोलता पैसा निकाल, बोलते चड्डी नहीं है, पैंट पहनाओ, ये पहनाओ, खाली है नीच फटा है। पैंट आज तो पैंट में जाएगा। अरे फटा रहेगा ना। NB की पेन है, नित्यानंद बाग। हाँ मिलेगी फ्री एंट्री। चलना भाई, क्या है चलना। धीरज किधर है? हाँ रह गया। आजा साजी, अपना थंबनेल ले। गुड बाय कर दे सुधांशु। गुड बाय नहीं, अभी अभी तो धीरे जा रहा है। कौन क्या था तो उसको बोलना वासी अग्रवाल कॉलोनी की दुकान है। अपन जाते, तू भी चल, चौपल जाएंगे। चलना बनता, चौपल जा सकते हैं ना, उसमें क्या हुआ? प्रोटीन बार ले लेना, हाँ ले ले। प्रोटीन बार ले लेना साजी देखते। ले ले सुधांशु। 10 का? 10 ग्राम 10 ग्राम। अच्छा मैं बोला 10 का कौन सा? 10 का नहीं आता, ले लेना साजी। लेगा अभी पोर्टफोलियो हरा चल तेरा, अबे भाग मत भाई। ले लूंगा, पूरा लाल हो जाएगा। अबे ले लेना साजिद भाई, क्या हो रहा है? अबे हाँ बे, मेरा पोर्टफोलियो हरा रहता तो दुकान ही ले लेता बे। मेरा तो पोर्टफोलियो भी नहीं है बे। हरा ले ले। हाँ साजिद, मेरा तो पोर्टफोलियो भी नहीं है बे। दोस्त बोल रहा है बनवाऊंगा लेकिन बन नहीं रहा है। दिखाओ, मेरा है ही नहीं। तेरा FNA को रिकॉर्ड दिखा ना। FNO का नहीं किया मैं एक बार भी। तू कर रहा है? अभी तक नहीं, जब करूँगा तब बताऊँगा ना। चलो बता, सीख और मेरे को भी बता। क्या बताऊँ? कॉल बेचूँ? प्रॉफिट बता बस कितना है। नहीं उसे सुधांशु मोटिवेट तो होएगा सर। हाँ बेटा, फिर घर जाके सो जाएगा। फिर घर जाके भूल जाऊंगा 1 हफ्ते बाद। फिर 1 हफ्ते बाद फिर आऊँगा सुनने, भूल जाऊँगा। एक पैक मान लोड़े चालू हो जाएगा वो भी। बुरे का पेड़ बहुत बाहर आ गया। सुधांशु तू फोकस पे, अभी ऑटो फोकस लॉक हो गया तेरे पे। अबे सही में ब्राइटनेस बढ़ा। ब्राइटनेस का तेरा फ्यूचर ही बढ़ गया इसमें अभी तक पूरा। मेरे को iPhone 15 Pro Max में फ्यूचर दिख गया तेरा। अबे देख 5x पे जूम करूंगा ना, अरे माँ कसम, ले 2x, ले 1x। 2x, ट्रिपल x। अबे ये जाट स्माइल तो देख बार, लेला। बदमाश बबलू बदमाश। मल्लू बदमाश है तू, मल्लू बदमाश।
तेरे को भी हम लोग गिफ्ट देंगे, बाइक देंगे। स्प्लेंडर पे क्या हो? टीवीएस होने के ओपन पे है ना ऐसा डीजल वाली हाँ वो कुछ तो है ना कौन सी? टीवीएस की फुटफुटी। टीवीएस की ना फुटफुटी अच्छा अच्छा, हाँ वो सामान रखने वाला हरी वाली ना। वो देंगे। कौन सा रे? वो देख अबे अन्ना लोग नहीं लेके जाते गोनी भी नहीं वहाँ। अच्छा लूना लूना है क्या वो? तेरे को टूना है क्या? तीन टायर वाली तू MBA करने स्प्लेंडर पे जाएगा, फिर हम लोग गिफ्ट देंगे तो। नहीं जाऊंगा ये मैं चुके अबे अभी सही में पूछ रहा हूँ ना। हाँ दे तो सही में जाएगा तू- जीटी पे जाएगा जीटी पे कर दी गाली खाने वाली बात। MBA करके तो GT चलाएगा। शायद सोच रहा है, डीमोटिवेट कर रहा है। अरे नहीं फर्क पड़ेगा तू कितना भी बोल रहा है तो मेरे को नहीं ये बोल रहा है, ये सोच रहा है ना, उसको बोल। अबे माँ। कुछ नहीं, तेरे को लूना में जाएगा अपना लूना। MBA होने तक तो कुछ लग जाएगा ना तेरा इंटर्नशिप वगैरह, लगना चाहिए बे। कुछ ज़्यादा नहीं है बे, 4 लाख 30 से कम है। 2 साल। तेरा कितना गया? 4 साल का 4.5 साल का कह रहेगा 2 लाख 2-3। तो अच्छा गया। डीवा पाटिल में करते तो करोड़ जाता था हाँ सीधी सी बात है, MBBS से तो बहुत कम है। कितना डाला फिर उसने साढ़े साई हाँ? कितना पैसा डाला हाँ 25 साल 1 लाख का, एक साल का 25 लाख। अरे वहाँ कसम उतना ही रहता है शायद, 20 है क्या 25 है क्या मालूम। कैंप बोला ना। क्रिकेट खेलते तो डीवा पाटिल में तो 20 ही रहेगा शायद डीवा पाटिल में, क्या मालूम। शेयर मार्केट तू क्या तेरा जस्टिफाई कर रहा है? मैं नहीं भाई, मैं नहीं बोलूँगा। तू मेरा दोस्त है, मैं तेरे को बोलूँगा, उसको क्यों बोलूँ? अगर वो 2 करोड़ कमा लिया तो तेरी गाड़ी नहीं चलेगी। वो 1 का 2 कर दिया, तू 40 का कमाएगा उसमें मेरी तू 4 लाख का 40,000 में अटक गया तो तेरी गाड़ी नहीं चलेगी। जलेगी लौड़े तो वो तो बताने के लिए बोल देगा। दूसरे दिन लौड़े ऐसा लगेगा तेरे को ब्रश क्यों करूँ मैं। अरे देख कॉल आ गया उसको, पटक से आ रहा हूँ। आ रहा हूँ मम्मी। क्या टाइम हो रहा है सर? 10 एक बार करना धीरज को कॉल। तो आ जाएगा उसे दिखा, किधर है वो? नहीं, वो क्या बोला समझ ना रहा है? आएगा। ना किधर है चलना फिर वाशिना का चल रहा है। मेरे पे क्या डिपेंड है क्या डिपेंड है? तू दूसरे पे डिपेंड है। वो मेरे को पूछ रहा है मेरे को चलो कहाँ पे जाना उठ, घर पे नहीं जाना। बहुत कर दिख रहा बोल रहा हूँ ना चारों जा सो कंधे पे लेके चलो, सो कंधे पे लेके। सर खुद कंधा टूट रहा है। क्या किया 20 दिन गाँव में? तो भी मम्मी से मसाज MBA बन जाएगा। MBA में तो पैकेज 12 लाख का मिलना चाहिए था। पढ़ाई करेगा तो मिलेगा क्यों? और उतना वो 12 लाख का मिल जाएगा भाई। 4 भी मिलेगा तो बस कह रहे लौड़े ये इसने भेजा है मैं भेजा हूँ क्या बता? दादर में इधर लफड़े चलते रहते स्टेशन। ये भी लाफा रख देता तो वो बुड्ढा भी बोल रहा है क्या कर रहे हो गाँव में रहती। सुधांशु की आइटम है वही। अरे लौड़े मेरे को इंडिया में एक गेम इनसे तो ऐसे ही है भाई, कसम से। अब लौड़े देखो भी मजा आ रहा सुनने में। हटे दे पागल है क्या 3 बार दिखा दे। देखो दिखाने के लिए देख रहा अरे बहुत सड़ी गई, चल। तू भी ऐसा दारू सिगरेट पी के जाएगा ना, ऐसा मारेगी तेरी वाली। अबे सुधांशु शादी कब कर रहा है? तेरा तो 23 साल तक हो जाएगा ना। बाल विवाह हुआ करेगा? हाँ पानी बाल विवाह ना बहन चोद बोल नहीं, मेरे को छुट्टी है ये डाल देगा वो भी डाले रॉ डालता है तेरा हो जाएगा ना 23 साल तक। क्या है रे? अगर जॉब भी अच्छा लगेगा तो कर लूंगा 2 साल 2 साल तो तेरा MBA में जाएगा ना भाई। 21 का तो हो गया। जॉब का अबे चूती 21 का हुआ है 20 का उम्र में 21 का नहीं हूँ मैं, तुम लोग 21 के 2003 का नहीं है, 4 का हो 4 का है। वो छाटू नहीं। 4 का छोटी। भाई 4 का अबे चलना तेरी भेज की बड़ी वाली। अपना क्या नाम है उसका? पुलिस वाला बोलता, उसका नाम पूछ रहा था मेरे को। पुलिस वाला बोलता है दादा तुझे वही किती आहे? दादा बोलता है वही काय आहे ना दादा, वही किती आहे? किती आहे? 39 बोललो डायरेक्ट इंग्लिश में 39। अरे भेड़ चोद बोला, भेड़ तरी बाहेर आलो आईची।
लवड़े वीडियो अरे दादा का एज 39 ही है। दादा को टैग करेगा। अभी बंद है वीडियो। ए अरे पकड़ा गया तू, तेरी बेटी क्या? इसके हाथ के पीछे सिगरेट है। ये लाउडे 10 की तो 15 की तो तू पिया। दे पूरा दे, तू बाकी का जो पिया उसका पैसा दे। ये वेस्ट हो रहा है अभी, बंद कर। नहीं दादा का नहीं देता, दादा का नहीं लिया अभी ऑन किया। वीडियो देखे ना जो दारू पिया था पहले आधे पैसे ही बंद किया, पेट को हाथ लगा था देखा पूरा व्हिडिओ तो कसा बघणार पूर्ण लावडे पहिले गोरा होता ना त्याच्यामध्ये तुम्ही दोघं केलं तसं वाटलं ना तेरी बी कलर कॉम्बिनेशन तोच असणार बंद कर बनता एक दिन म्हणतात तिने पैसे होते दारू फिर सीन कर देगा फिनिशिंग कर देगा मैं तेरे को कौन सा भी महंगा दारू पिलाएगा मेरे साथ बैठेगा। मशीन कर देगा। सही बोल रहा हूँ तो लाउडे का किधर बैठने हैं तेरे दारू पीने? अभी तो बैठते ना। ये लौड़े इसकी मेरे लौड़े में वो वीडियो देखने तेरे साथ हाथ पे विलाई जाते ना फिर जल्दी दिसंबर तक। ये विला मत रे अपन केदारनाथ जाएंगे। केदारनाथ तो जाएंगे, मैं विला एक दिन ना भी खाली नहीं है इसको तो लगा दे। ये तो ज्यादा पिएगा नहीं, तुमको पिला के ये लगा अरे यो विचारतो कुणाला तेरा घर खाली नाही आता पित नाही जास्त, याला पाजून याला लावून टाकायचं काय बोलतो कडका कडक बॅड एसी एकदम फुल लक्झरी वाला प्रिंस को बुला रहा हूँ प्रिंस भी नहीं पीता, प्रिंस भी ले लेगा। उसको ही लगा तेरे को लगा देगा तू पिया हुआ रहेगा लौड़े, दोनों जन नहीं रहेगा, मालूम पड़ा अलग हो रहा है, प्रिंस इसको चोको दे रहा है, इसको लगा होएगा ही नहीं इतना झाटू, समझ देख लिया इतना नहीं चढ़ेगा लाउडे। विला में देख लिया। देख लिया पहले टाइम पे विला में कैसे कर रहे थे इसको देखा कि नहीं। कभी कभी है ना देखो वैसा होता है उसका, मतलब एवढा तो नहीं ना कटता तो ये टाइम दिसंबर पे जाना है कि जनवरी में बे? अगले साल अभी सीधा चूतिए में ही जाते, अपन 2 बार जाते एक साल में। भोसड़ी के इसी बार गए एक साल में 2 बार। हाँ? क्यों किधर भी जाएंगे विला क्यों विला मैं भी नहीं बोल रहा विला क्यों? अबे बेंचो देखो विला तू बोला हाँ? मैं तो रेडी अबे तेरी माँ की विला 2 क्यों मिनट पहले तो पलटी मारा। क्यों लेके ये टाइम नहीं केदारनाथ का थोड़ी मेरा पैसा क्या बोला? क्या स्टे बोल रहा है क्या 3-4 दिन का? नहीं स्टे नहीं कुछ और है। तो वाटर पार्क रिसोर्ट कर तो मैं विला तो आऊंगा नहीं सीधा बोल रहा तो क्या बोल रहा है? गोवा ठीक है, किधर भी चल, तो गोवा चल, गोवा महाबलेश्वर ऐसा बोल रहा है ना। हाँ तो गोवा जाते हैं, केदारनाथ पहले केदारनाथ जाके आएंगे ना। अभी तक आया तो गोवा में साल हाँ चलेगा, वैसा भी चलेगा, अभी मेरे को 1 साल रुकना पड़ेगा अगले साल पे। क्या केदारनाथ क्या चल रहा केदारनाथ का देखो क्या करने का है ना, चले आगे ढकलने का तो आप भी बता दो। पैसा तो नहीं है मैं तो रेडी, ये भी रेडी और 4 जने हैं अपन रेडी। 4 रेडी है, अपन 4 निकल जाएंगे। निकल जा तुम लोग, ये तो जाके आओ तुम। हाँ मैं हम लोग नहीं रुके, नहीं आ रहा है। सही में नहीं रुके। दारू पीने आएगा अभी शेडी लौड़े का तेरा घर पे पता चलेगा ना लौड़े, तेरे को बेदखल कर देंगे लौड़े, मार देंगे मार देना चाहिए लौड़े तेरे को। ठीक है भी तू क्या कर रहा है? झाटू तू क्या उपट रहा है बे? रुचिया। क्या घर से उधर आते वक्त मालूम है क्या ये कभी? ये चलो भाई मेरे घर पे जाने दे। साजिद था इसी बात में कभी एंडी था, बोलता है भाई आज लास्ट है, उसके बाद क्या विला में? तू बोला विला से घर आते वक्त बोला था आज के बाद मी बोललेलो असा आजच्या लास्ट उद्यापासून चालू करणार बोललेलो एवढा दिवस संपेपर्यंत. आज के बाद से बंद, कभी नहीं ए, पीऊंगा बोलता है। भाई मिला जाने था दे। इसके लिए ए, पी रहा उसको था। जाने दे तू. रुकना, वो जा रहा है रुकने क्या लाउडे जाते हैं। सुबह उठने का तेरे को? अरे उसको सुबह बाय कितने तो गए? बोल. अरे लौड़े जाने तो दे, अरे अभी से वैसा बाय नहीं लौड़े देके बाय बोल. यही कर रहा है ना। मेरे तरफ से इसको ही दे दे भाई को। मस्ती जा रहे साजिद बाय बोल. गार्डविन से मस्ती नहीं। वीडियो देखने के बाद टेंशन नहीं क्या, डर का माहौल है भाई। डर का माहौल। लड़के अरे क्यों पूछ रहे पुन्हा तेरा घर खाली है दारू पीने बैठ. भाई किसको तो तो लगाऊंगा देखने ना के बाद भी लौड़े तो क्या मतलब लौड़े इसको लगाएगा? तो मुठा चूती है। लेके आए तेरे को.
चलिए बेंचो चल। ये डेली रात को पीता है। पीने ने को लगाने का चल। मैं इसको लगाऊंगा। अरे अच्छा बोल रहा है भाई इसको से सो कामाटे पूरा घुमा के पैसा ए नहीं तेरी भी इसकी जो तुम पता है ना तेरी हालत क्या होता है पीने के बाद। इसका वो क्लिप है ना अपने पास। अबे हाँ मैं विकास देखो तो पता भी नहीं चलता क्या चल रहा है बे। 3000 द्यायला रेडी आहे पण असं नाही विचार विकास को पता भी नहीं चलता पीने के बाद क्या चल रहा है। सब पता है लौड़े में। क्या ही लगा देगा बेंचो ये बोल रहे सब पता है उसको पीने के बाद क्या हो रहा है। उठा तो भेजो सिर्फ झाड़ू चूतिया अगले दिन उठ के बोलता लौड़ा कुछ याद ही नहीं बोलता सब पता है ना टाइम का पीरियड पहले त्या टाइमला काय वाटलं माहिती काय अरे मेरा डॉक्टर का करियर बर्बाद हो गया क्योंकि तेरे को इलाज नहीं कर पा रहा है तो असं छुतिया ते बोलते अरे बे फालतू का नहीं एक तो पता चल एक सर्किट है बेंचो अपने में ऐसा। सीधा बोला मैं तो एक बार देखो वहाँ से उठ के गिरा देखो गार्डन में। उसके बाद में सच्ची में वो अंदर टाइम लगा के हुक्का पी कुछ नहीं ना तो उसके बाद ही क्या हो जाता उसके बाद ही क्या हुआ उसके बाद मेरे को वापस वो मतलब समझने लगा उतने में ये टप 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 कर ले। यही क्यों रे। यही तो निचर यही तो है भाई। ये नहीं रे लवड़े वो ऐसा क्लेम ही कर दे। अबे लौड़े को हार्ट अटैक आ रहा है क्या आ रहा था। मैं नहीं बचूंगा। टाइम हो गया जाना ए देख मैं नहीं बचूंगा भाई मैं नहीं बचूंगा। कसा एवढा आला माहिती का लिंबू घ्यायला आला आहे बोलतो अरे विकत जाने वाला अबे क्या अबे चूतिए में देखा था ना ये फोन बिन में देख रहा अभी इसको बचाना पड़ेगा। PDF ओपन अब थोड़े टाइम में इसको CPR देना पड़ेगा। अबे चूतिए फोन PDF ओपन करके पढ़ रहा था क्या करने का है। फिर बोलते अदरक लाओ अदरक से भी होता है फिर अदरक लेके आए। इसको मैं भी देना पड़ेगा अदरक का हाँ PDF खोल फिर एंडी चूतिया क्या करते हैं चबा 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 पागल हो गए भाई अदरक कौन गाने बाहर आ गया। ये टाइमिंग लगा के हुक्का भी रहा था पता है क्या। सेव के साथ सेव मुंह में था फिर भी हुक्का चूसे जा रहा है। टाइमिंग लगा के हुआ था लवड़े इसको ज्यादा हो गया था चूतिए वो उल्टी चले किया भाई था ना। मैं भी निकल जाऊंगा घर पे। तुम्ही घरी चालले टॉपिक चाबी हाथ में रखा था बे। आगे जाए ये बेंच स्टैंड का भरोसा नहीं। क्या रे ये क्या हूँ क्या मैं भी अभी। देखा ना वीडियो चश्मा लेके ये तो ये गलीज बेंच जो पूरा वीडियो देखा है और खाने के टाइम दिखा रहा है। अबे हाँ बे क्या पार्टी के टाइम बात, उसको बधी दिखा नहीं दे। कौन दिखा नहीं ये बोला दिखा तभी तो मंगाया तू दिखा देगा तू मंगाया पीछे लग रहा था मंगाया तो कैसा बे। सामने से मंगाया मेरे इसके सामने लिए खास बेंच दिखा रहा है मेरे दिमाग में। ये सबको दिखाया मैं पहले बार देखा मैं बोला क्या बकचोदी चल रही है लड़के लड़के। मत कर नीरज लौड़े जाने ए जा ले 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 चले जल्दी ले अरे 11 बज जाएगा। वो कुत्ता नहीं हंसता है वीडियो में मीम में है वैसा हंस रहा चल लौड़े निकलने दो थोड़ी चाबी से दूर हो तू। अरे जाना भाई नहीं करेगा कुछ पेट दूर कर पहले। अरे चलो रे जल्दी। अरे मैं जाऊन जातच नाही तो एवढं घाबरतो एक हाथ से होती है चालू तेरे से देखा से कैसा लगा नहीं वो हाथ छोड़ दे सही तो लगा ना। अरे छूती है वो हाथ उधर ही रखना मैं बता रहा हूँ। ये चले चल हम लोग भी जा रहे हैं आगे नहीं कसम से नहीं मस्ती कर रहे जान लो चलो एक्सीडेंट से अरे भाई क्यों कर रहा लौड़े जा रहे हैं हम लोग वे भी जा रहे हैं तुम लोग का भाई बेंच तेरे से तुम लोग को भरोसा नहीं मिला। अच्छा गाड़ी ली ये जा रहे नहीं मस्ती नहीं करेगा कसम से बस अबे लंबा हो गया क्या अभी क्या लौड़े स्पाइडरमैन है उधर क्या चाबी लौड़े ये देखना ए आराम से जा नहीं लेगा लौड़े ठोक दूँ देगा रिक्शा वाले को जा नहीं लेगा चाबी भाग रहा है ये हेलमेट पहन रहे अभी मेरे को फोन आएगा फिर। तो अभी संडे हो गया ख़त्म तो आज के लिए इतना ही था संडे। देखते हैं अगले संडे क्या होता है कहीं जाते हैं या नहीं बाहर। कमेंट में लोग बोल रहे थे स्क्रिप्टेड है क्या ये है क्या वो है क्या। कुछ स्क्रिप्टेड नहीं है सब जैसा होता है वैसे ही दिखा देता हूँ। तो आज के लिए इतना ही है
कल मिलते हैं, चलो राम राम।